दोस्तों मैंने आज अपने क्लास टीचर को ही थप्पड़ मार दिया तो उसने मेरी गाड़ी चोरी कर ली। वो टीचर इसी किसी गाड़ी में छुपा हुआ है तो चलो उसका पापड़े बनाते हैं। यही गाड़ी चोरी की, लेकिन इसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। बस इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके अपने 5 दोस्तों को शेयर करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। इसके तो पापड़े बन गए।